मशीन को ऑपरेट करने के लिए जो प्रोब दी हुई है आपको इसको कनेक्ट करना होता है। V2 कनेक्ट है, ये कनेक्ट हो गई। मशीन का ऑन ऑफ स्विच ये है, आप इससे मशीन ऑन कर सकते हैं। ये कीज़ आपको वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए मिली हुई है, प्लस आप मोड्स वगैरह चेंज कर सकते हैं इसमें। आपको ये प्रोब जो है वो पेशेंट के को अल्ट्रासाउंड जेली लगाने के बाद प्लेस मूव करनी होती है एब्डोमेन पर, एंड आप बेबी का हार्ट साउंड सुन सकते हैं एंड फीटल का हार्ट रेट मेजर कर सकते हैं। इस पे आपको फीटल का हार्ट रेट शो होगा बीट पर मिनट में। यहाँ से आप इसका साउंड इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। ये साउंड डिक्रीज करने के लिए है और ये कीज साउंड इंक्रीज करने के लिए। आप जब डिक्रीज करेंगे आपको यहाँ पर शो होगा कि साउंड डिक्रीज हो रहा है या इंक्रीज हो रहा है, और आप मेजर कर सकते हैं। जब आप फीटल का हार्ट साउंड सुनेंगे, मेजर करेंगे, तो यहाँ पर एक हार्ट ब्लिंक होगा, ये फीटल का हार्ट साउंड होगा, और जो भी हार्ट रेट आएगा वो आपको यहाँ पे स्क्रीन पे शो होगा। इसमें आप मोड सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ इस की को एक बार प्रेस करने के बाद ये मोड्स चेंज होते हैं, आप यहाँ से मोड्स चेंज कर सकते हैं। मशीन को दोबारा ऑफ करने के लिए सेम आपको इसी स्विच को फिर से प्रेस करना है, सिंपल ऑपरेशन।